हेलो एवरीवन। सो आज हम लोग AKG लायरम USB माइक्रोफोन का देखते हैं कि सेटअप कैसा करते हैं। ये माइक के साथ में आपको मिलता है एक USB टाइप C केबल। जैसे कि आपको पता ही है कि एक USB माइक है। हम लोगों को करना क्या होता है कि हम लोग इस माइक को कनेक्ट करते हैं अपने PC में। यहाँ पे अगर आप देखेंगे नीचे में तो यहाँ पे टाइप C का पोर्ट दिया है, आपको बस उसमें प्लग करना है। ओके, मैं ये सारा एक हाथ से कर रहा हूँ तो थोड़ा सा डिफ़िकल्टी है। उसके बाद में इसको लेना है अपने PC में कनेक्ट करना है। ओके, दैट्स इट। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि एक ब्लू लाइट ऑन हो चुका है और मुझे यहाँ पे नोटिफिकेशन आ गया है कि माइक प्लग्ड इन। ओके, अगर आपके PC में ड्राइवर्स नहीं होंगे माइक्रोफोन के तो आप वो इंस्टॉल कर सकते हैं। तो मैंने जो USB टाइप C उसमें केबल जो मिलता है मैंने उसको यहाँ पे कनेक्ट कर दिया है। ओके, यहाँ पे दो ही पोर्ट्स है जहाँ पे आप कनेक्ट कर सकते हो। ठीक है, यहाँ पे उसके बाद में आपके पास है 4 स्विचेस दिए गए, एक यहाँ पे, उसके बाद में एक म्यूट के लिए दिया गया है जिससे आप म्यूट कर सकते हो माइक को। बहुत से रिव्यूज़ में अगर आप देखोगे तो वो लोग बोलते हैं कि म्यूट का ऑप्शन नहीं दिया है और पता नहीं चलता है कि हम जब म्यूट करते हैं। बट मैंने जो प्रोडक्ट ऑर्डर किया है अमेज़ॉन से उसमें क्लियरली जब आप म्यूट दबाते हो तो रेड लाइट ऑन होता है। ओके, इसको मैं अनम्यूट कर देता हूँ। उसके बाद में पीछे में आपको ऑप्शन दिया गया है माइक्रोफोन पैटर्न का। 4 मोड्स दिए गए इसमें, फ्रंट बैक, और उसके बाद 4 मोड्स दिए गए। वो कौन से मोड्स है? फ्रंट, उसके बाद में मैं वो स्विच को ही घुमा रहा हूँ, फ्रंट, उसके बाद में फ्रंट बैक, उसके बाद में टाइट स्टीरियो, उसके बाद में वाइड स्टीरियो। ओके, ये चारों ऑप्शंस का साउंड टेस्ट मैं देने वाला हूँ। उसके बाद में यहाँ पे नीचे में पीछे में दिया है एक माइक्रोफोन गेन का कंट्रोल। आप इसको गेन सेट कर सकते हो आपको कितना चाहिए। मैं जितने भी गाने या फिर जो भी ऑडियो टेस्ट करूँगा इसमें, तो मैं इसको 50% रखने वाला हूँ। ओके, उसके बाद में अगर आप इसका बिल्ड क्वालिटी देखें तो काफ़ी अच्छा है, मुझे तो बहुत अच्छा लगा है। 9,500 में और आप ज़्यादा चीज़ें एक्सपेक्ट नहीं कर सकते। ओके, उसके बाद में मैं इसमें अपना ईयरफोन प्लग करता हूँ और आपको दिखाता हूँ इसका साउंड टेस्ट कैसा इसका साउंड होता है। तो आपको करना कुछ नहीं इसको ऑन करने के लिए। तो इसके साथ में आपको एक सॉफ्टवेयर मिलता है एबल्टन का। अभी मैं आपको इसका एक साउंड टेस्ट करा के दिखाता हूँ कि इसका साउंड कैसे आता है। मैं अभी एक कोरस पार्ट गाने वाला हूँ छोटा सा, और ये जो नेक्स्ट आवाज़ आपको आने वाली है वो सारी इस माइक के थ्रू आने वाली है। Bless the Lord, oh my soul, oh my soul, I worship your holy name. Sing like never before, oh my soul, I'll worship your holy name. तो इसका मोड चेंज करते हैं अभी और देखते हैं फ्रंट एंड बैक में कैसा आता है। Bless the Lord, oh my soul, oh my soul, I worship your holy name. Sing like never before, oh my soul, I'll worship your holy name. थर्ड मोड पे जाते टाइट स्टीरियो। Bless the Lord, oh my soul, oh my soul, I worship your holy name. Sing like never before, oh my soul, I'll worship your holy name. और लास्ट मोड पे जाते हैं।
white stereo. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul, I worship your holy name. Sing like never before, oh my soul, I'll worship your holy name. सो अभी हम लोग देखने वाले हैं इसका गिटार का साउंड कैसे आता है, और मैं चारों मोड्स में गिटार का भी साउंड आपको सुनाने वाला हूँ. सो अभी जो नेक्स्ट आवाज़ आपको आएगी वो होने वाली है गिटार की. मोड चेंज करते हैं और मैं अभी इसको फ्रंट एंड बैक में रखता हूँ. ओके, सो इसके बाद में टाइट स्टीरियो में सुनते हैं कैसा आवाज़ आता है. और लास्ट मोड पे जाते हैं जो कि है वाइड स्टीरियो. अभी हम लोग सुनने वाले हैं कंप्लीट आई मीन गिटार एंड वोकल्स के साथ में इसका साउंड कैसे आता है. सो मैं इसको स्टार्ट करता हूँ रिकॉर्डिंग को, और अभी ये फ्रंट मोड पे. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul, worship His holy name. Sing like never before, oh my soul, I'll worship your holy name. तो इसका मैं मोड चेंज करके फिर से फ्रंट एंड बैक सेकंड मोड पे आते हैं. फ्रंट एंड बैक इस पे देखते हैं कैसा आता है. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul, worship His holy name. Sing like never before, oh my soul, I'll worship your holy name. अभी देखते हैं अगर मैं फ़ैन ऑन करता हूँ तो कैसा आवाज़ आता है. अगर आप फ़ैन ऑन रखते हैं अपने रूम का तो ये आपको ज़रूर हेल्प करेगा. सो मेरे यहाँ का फ़ैन बहुत ज़्यादा नॉइसी है, बट मैं आपको सुना देना चाहता हूँ कि अगर आप अपने घर पे इसको यूज़ कर रहे हैं तो इसमें कितना नॉइस आता है. ओपिनियन आपको बताना चाहता हूँ, काफ़ी अच्छा डिज़ाइन है. और
अगर 10,000 के अंदर कोई बेस्ट USB माइक है तो वो यही है फ़िलहाल में। तो मैंने इसको 9,500 में ख़रीदा था। और अभी इसके बाद में इसके जो चीज़ें जो मुझे अच्छी लगी, आई मीन इसमें 4 कैप्सूल्स दिए, रिकॉर्डिंग काफ़ी अच्छे लेवल पे होती है। अगर आप बिगनर है या फिर आप अभी स्टार्ट कर रहे हैं रिकॉर्डिंग और सारी चीज़ें, आप कवर्स रिकॉर्ड करना चाहते हैं, तो ये माइक आपके लिए डेफिनेटली बहुत अच्छा है। बट अगर आप इसको लॉन्ग रन में लेते हैं तो मैं आपको ये सजेस्ट नहीं करूँगा। उसके बाद में जो चीज़ें मेरे को इसमें की नहीं पसंद आई वो एक ही चीज़ थी, आई मीन इसका साइज़। आप देख सकते हैं मैं इसको मेरे लैपटॉप के साइड में रख रहा हूँ, 14 इंच का मेरा लैपटॉप है और ये तो ऑलमोस्ट 14 इंच के ऊपर है इसका साइज़। ओके, सो आपको इसको कैरी करने में थोड़ी डिफ़िकल्टी हो सकती है। दैट्स इट गाइस। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आए होंगे तो प्लीज़ इसको लाइक करिए, शेयर कीजिए। और अगर आपको कोई भी क्वेरीज़ है, आपको कोई भी सवाल है, तो आप वो मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। सॉरी मैं भूल गया था बताना, बट प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और मैं ऐसे ही आपके लिए नए वीडियोज़ लेके आते रहूँगा। थैंक यू।